तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? अस्सलाम। तो पहले भी हमने अनबॉक्सिंग करके दिखाई थी ना, ने एक अनबॉक्सिंग की थी। तो आज फिर से अनबॉक्सिंग हो रही है 3 चीज़ों की। तो थैंक यू, आपने उसमें 18 व्यूज डाल दिए थे। इसमें ज़्यादा व्यूज होने चाहिए उससे। एक ये है, ये अनबॉक्सिंग किसकी करेंगे आज, और एक इसकी करेंगे। और चैनल के लास्ट मेरा बेन 10 के ना कोई है तो है ना, उसका आंसर देना मत भूलिएगा। इसका है ना, मैं एक वीडियो में मैं आपको ना कमेंट और ऑन भी कर दूंगा, करके दे दूंगा। और ये उमेर का ये चीज़, ये हम तीनों अनबॉक्सिंग आज करेंगे। आज पहली वीडियो जिसमें हम तीनों अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं। हाँ, उसमें मैंने पहले वाली में मैं नहीं आया था। और उसके आगे वाली वीडियो में भी मैं नहीं आया था, जिसमें पार्ट 2 में फिर आया था जो लाठी मारी थी उसमें। हाँ, तो सबसे पहले तो हम लोग सबसे पहले किसकी खोले अनबॉक्सिंग करें? सबसे पहले मुन्ने ही करते हैं, सही है? चलो खोलो, मैं अपना ये ले। अभी अनबॉक्सिंग होने वाली है। ये देखें, ये अनबॉक्सिंग करेंगे इसका। मैं आपको पास ही दिखा सकता हूँ। इस पे घड़ी है, चश्मा है, पेंसिल है, शॉर्पनर है। ओके, हाँ चलें अनबॉक्सिंग करना शुरू करें। खुल गया, खींचना पड़ता है। तो फिर अपने हाथों से ये चीज़ें निकालेंगे कि पहले मुझे भी हाथ लगा के देखने कैसा लगता है। ओह बहुत मजा। और ये सबसे पहले चश्मा पहन के, इनको पहना के देखते हैं कैसे लगते हैं। ओह कार्टून लग रहा है बिल्कुल। और ये अब मैं एक घड़ी, और इसको वापस हम लोग डाल देते हैं। असल में ना मेरे ताई जो है ना, उनकी है ना वो कल दावत है, उनका ना नया घर बना, तो इसलिए खुशी में दावत है, तो हम लोगों ने चीज़ें खरीद ली है। हाँ जी। तो ये घड़ी, ये डमी लग रही है मुझे। ये आपको है ना वो रिकॉल करने के लिए ये घड़ी है। मुझे पहले अच्छी दिख रही थी, लेकिन खोल के देखा पता चला क्या है। आपको मैं खोल के दे देता हूँ। ये देखो, स्पोर्ट्स का और लाइटनिंग मक्वीन। ये वाली पिक्चर मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आई है, लेकिन कलर में ये गिरे गिरे आ रहे हैं, ब्लैक एंड वाइट, पुरानी टीवी का। और यहाँ पे तो ओ भाई क्या व्यू है। हाँ, लाइटनिंग मक्वीन वर्सेस ये जस्टिन स्टॉर्म और ये इसकी टीचर, बाद में यही रेस जितवाती है लाइटनिंग मक्वीन को। हाँ। ये ले पहन के दिखाएं लोगों को। और जैसा कि मैंने आपको रिव्यू करवा दिया था, ये इसमें 2 पेंसिल हैं। लाइटनिंग मक्वीन वाली ज़्यादा अच्छी रहती। हाँ, मुझे इतनी पसंद आई थी, बार बार हटा रहा हूँ फिर लगा रहा हूँ। अरे हाँ, हमारा नया चैनल रटार काउंटर फाइटर्स, उसका जो ट्रेलर है ना, मुझे खुद को इतना पसंद आया है। एक वीडियो देखता हूँ, फिर हटा के वापस वही ट्रेलर लगाता हूँ, फिर हटा के वापस वीडियो लगाते हैं ना देखने के लिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले वही चैनल ट्रेलर देखता हूँ। ये एक शॉर्पनर, हाँ इतना अच्छा था। और उससे जो मैंने ये किया था, अच्छा ये वाला काफ़ी ज़्यादा अच्छा था, काफ़ी ज़्यादा एक्शन अच्छा था। और हम लोग कभी नहीं बना सकते ये रूम, हम लोग जिसमें बैठेंगे, हम लोग नानी घर पे हैं। हाँ, तो हमने एक वीडियो बनाई थी इन नानी घर पर, जो नानी घर पर वाली वीडियो थी, वो हमने यहीं पे ही बनाई थी। बस है ना, हम लोग है ना सोफे पे बैठे हुए थे। जी हाँ, सोफे के सामने वाली चीज जगह है। तो इन्होंने अभी वीडियो ये पहन लिए वॉच, ये आप देख सकते हैं। 3 कमरों वाला ये घर है। अगर एक इसमें 2 कमरे हैं, एक कॉमन है, एक अगर नहीं नजर आ रहा तो दिखाने के लिए एक किचन है और एक ड्राइंग रूम है। ये हम लोग ड्राइंग रूम में बैठे हुए, हम लोग अभी दूसरे कमरे में बैठे हुए, और एक हमारा सोफे वाला रूम है। हाँ, ड्राइंग रूम उस कमरे वहाँ पे है, वहाँ पे कॉमन है। वहाँ पे ना जा नहीं सकते, और ना वहाँ पे इतना अच्छा नज़ारा है कि ना हम लोग है ना वहीं पे ही अब बनाए, इतना वो अच्छा लगता है हमें। हाँ, लेकिन जाना मन है।
अगर कभी जाने को मिलेगा, वीडियो बनाने को मिलेगी तो फिर हम लोग जाके जरूर अभी कभी इजाज़त मिलेगी ना हमें तो हम लोग वहीं पे ही अपनी वीडियो बनाएंगे। हाँ, लेकिन इतनी ज़्यादा नहीं है, क्या पता सिर्फ एक ही दफ़ा पहली बार एक दफ़ा रिव्यू करवाएंगे उस कमरे का हम लोग आपको ये दूसरे जो पहला कमरा है उसका भी हम लोग रिव्यू करवाएंगे, ये दूसरा कमरा है तो आप तो सही है। अब ये ओजान का जो है मैंने दिखाया था दोनों को एक जैसा, अब ओजान की अनबॉक्सिंग कर देते हैं। तो ओजान चले, वहाँ पे पड़ा हुआ है, अभी लाता हूँ। हाँ ये रहा, चलो मैं ले आया अनबॉक्सिंग का खेल। चलो अब मेरी बारी आ गई है। ये मैंने खोल लिया और अपने हाथों से ही निकाला। देखना अब ये ऐसा लगता है कि चश्मा, ब्लू चश्मा, वही सब कुछ ब्लूबेरी जैसा, सब कुछ लाइट ब्लू दिख रहा है। देखो, ओ क्या मजा आ रहा है। आपको पहनाता हूँ, ये पहन लिया, अब निकाल लूं। तो फैन हमारे ऐसी फनी वीडियोस के जैसे मशहूर है ना। तो अपनी आगे की चीजें दिखाइएगा जरा। ये है मेरी वॉच, बिल्कुल वो मुन्ने की जैसी है ना। हमने दोनों के लिए फैमिली बनाए, वो लोग लाना शुरू जाता है। और जैसे कि मैंने आपको पहले अनबॉक्सिंग में दिखाया था, मैं की अनबॉक्सिंग में ये दो पेंसिल, ये अरे एक जगह पे रहती है ना, मैं कर देता हूँ। ये एक जगह पे रहती नहीं है, हमें घुमाना पड़ता है। हाँ वही ना, ये रखो वॉच। और ये इनको भी पहना देना। वैसे नहीं बनता, वैसे नहीं बनता वैसे। ये रखो, और ये एक रबड़। मैं जब तक सीट में बैठ जाती नहीं तो आपको ये हो गया। अब आपको भी पहन, ये पहन ले, हाथ में डालें। अच्छा मेरा एक टाइम भी देख लें, ये लें, टाइम देख लें और ये पेन भी लें। पहन लिया, ओके निकाल। कॉमेडी किए जैसे हमारे ऊपर मशहूर है। हमने तो पपेट शो भी दिखाया है, तो पपेट शो का जो है वो शायद हम लोग फिर से लेके आए। हाँ मैंने जैसा कि पहले कहा था ना ब्लॉग क्राफ्ट की वीडियो में, 50 लाइक होंगे तो भाई एक फनी आएगी। अगर कभी कोई चीज़ होने वाली होगी तो फिर जैसे 14 अगस्त वगैरह, तो फिर मैं उसमें पपेट शो कराऊंगा, जिसमें कोई पपेट होगा वो 14 अगस्त का बता रहा होगा किसी को, जैसे हमने पहले बताया था 4 दिन वाला, 4 दिन बचे थे। अच्छा मैं तो अब फाइनल अनबॉक्सिंग की बारी। बेन 10 ओमनीवोरस प्रो। अच्छा मैं आपको अपना एक और शॉर्टनेस दिखाता हूँ। बेन 10 तो ये वाला है, ओमनीवोरस वाला। ओमनीवोरस का आपने देखा होगा। छीन लेता हूँ आपको एलियन के कोई मिलेंगे, आपको एलियन का बताना है। इस वाली आखिरी वीडियो में एलियन का कोई बेन 10 के रिलेटेड पहला क्विज है, तो ये आप देख सकते हैं। अभी ये चल नहीं रहा है, मैं बटन कब से दबा रहा हूँ, ये देखेंगे बटन है, ये चल नहीं रहा। ये एक चीज की वजह से यहाँ पे एक स्ट्रिप है, आप चेस पे जाएंगे ना तो है ना आपको ऐसी बहुत सारी वॉचेस मिलेंगी। अगर आपके पास ये है, ये वाला अगर ये है तो फिर आप जरूर हमें यारी वीडियो देख के इसको ये अगर आपको समझ में नहीं आ रहा हो तो आप देखें। तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले ये जो यहाँ पे स्ट्रिप आपको दिख रही है, हाँ ये वाली, ये जो वहाँ कुछ दिख रहा है ना, इसको निकाल लो। ये हम लोग निकाल लेते हैं। ये स्ट्रिप है जो लगी हुई थी, इसको हम लोग चिप कहते हैं, एक जान से चिप समझ लें इसको है ना, मगर है ना ये बहुत काम की होती है। इसको है ना आप है ना अपने पैक आप संभाल के रखिएगा। तो अब हम लोग तो मैंने इसको फौरन इस वजह से रोक लिया। ये चिप है, एक चिप की तरह इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये मैंने चलाया और यहाँ पे ये मैं डालूंगा तो ये खुद ब खुद स्टॉप हो जाएगी, ये इसलिए काम की होती है। हाँ। आप संभाल के रखिएगा। ये लॉक चिप होती है, अब बंद हो जाती है। अगर अभी मैं आपको वॉच पहन के भी दिखा देता हूँ, दबा के करो और फिर फीडबैक बन के दिखाऊंगा, वो एक एलियन दिखाऊंगा बन के।
पेट बहुत काला पूरा तो ये तो जेल है। ओ मैंने उल्टी वॉच पहन ली। उल्टी खोपड़ी उल्टी वॉच। उल्टी खोपड़ी उल्टी खोपड़ी उल्टी वॉच। हाँ जी उल्टी खोपड़ी उल्टी वॉच उल्टी। लाइक भी करना प्लीज, लाइक कर देना और सब्सक्राइब भी कर लेना। व्यूज बहुत ज्यादा होने चाहिए। बेल आइकन भी दबा लेना। बेल आइकन भी दबा लेना। ओए ये देखो मैं एक चीज करके दिखाना, फिर से वो चीज करूंगा। अगर किसी ने ना देखो तो देख लो। हाय गाइस, प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर करना और हो सके तो सब्सक्राइब और व्यूज बहुत ज्यादा डाल देना। डाल दोगे ना? हाँ हाँ डाल दूंगा। और अब पहले तो मैं ये चीज करूंगा। ये बंद करना। अरे यार एक इतनी मुश्किल से बंदा है तो ये भी करेंगे। वाटर पिरो है। पहनने में लग रही है। मैं एक डांस दिखाता पॉज कर देना। नहीं होती है पॉज। पहले पहन के रख लेना अगली बार। बहुत मुश्किल है इसको बांधना। एक काम करो, मैं पहले था आपसे शायद छोटी हो रही होगी। अरे मैंने तो अभी पहले मैं की एनर्जी नहीं ले सकता। ये पहली आप देख सकते हैं, बिल्कुल मेरे हाथ में अच्छी लग रही है। आप देख सकते हैं ये तो बिल्कुल अच्छी लग रहा है। अब ये इसमें मैं एलियन बन के दिखाता हूँ। अरे ये कौन सा एलियन है, आप क्या बता सकते हैं? इसको जरा उनकी तरफ घुमाओ, ये पता चलेगा कौन सा एलियन है। शायद आपको पता होगा। जरा भैया इनके पास ले जाओ तो इनको सही से समझ में नहीं आ रहा होगा। ये कौन सा एलियन है? ये कोई से या आप अरे ये कौन सा एलियन है? चलें छोड़े, अभी एलियन बनते हैं। तो ये पूरी अनबॉक्सिंग थी। तो ये तो अनबॉक्सिंग पूरी हुई। अच्छा, जो हमने कहा था कि यार आखिर में एक क्विज है, तो क्विज शुरू करते हैं। 10 से शुरू करता हूँ मैं। 10 9 तो 8 7 ये वाला कौन सा एलियन है आपको ये बताना है। 10 सेकंड के अंदर समझ लीजिए और बताइए। 10 ये आपको एलियन बताना है। ये कौन सा है? 7 ओ मैंने फिर वो एक हम लोग पहले का मजाक में था। हाँ हम लोग ऐसे यूं नहीं होता, यूं करते हैं या तो यूं करते हैं ऐसे ही। हाँ लोग का ना यूं करने का स्टाइल है, यूं ऐसे यूं पया करते ना। हाँ तो हम आपको बताना है कि ना ये कौन सा एलियन है। तो अल्लाह हाफिज़ गाइस, सी इन द नेक्स्ट
वीडियो। लाइक भी करना, सब्सक्राइब भी करना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। हाँ। ये कौन सा एलियन है आप बता दीजिएगा, हम लोग कमेंट्स में ऑन कर दूंगा। और अगली वीडियो में अगला क्विज है पेन टैंक फिर ये देखिए, चार मैं क्विज होंगे। पहला क्विज है हम लोग ये देखिए मैं विलेन मैन हूँ। मैं तो